इसमें कनेक्ट कर दिए हैं। अब मेरा यहाँ पर एक भी बूंद पानी भी नहीं चू रहा है। और ये देखिए पीछे से हमारा इस तरह से कनेक्ट हो गया है और इसमें देखिए आपका पानी अब एंटर करने लगा। वीडियो को लाइक करें यार। हेलो दोस्तों, किस तरह से आपको वीडियो लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। जितना भी वीडियो हमारा आप देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।